तो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह आज की बैठक में क्या नहीं पिछले दिन, दिनों में श्री काल तख्त साहब और तख्त श्री पटना साहब के बीच कुछ ऐसी बातें आई जिसमें सिख समाज में काफी अस, असंतोष पाया जा रहा था सो so, उस दूरी को कोई आपस में कोई विचार मतभेद हुआ उसको लेकर श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान एडवोकेट जरेंद्र सिंह धामी जी की तरफ से एक कमेटी गठित की गई जो हमारे श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के सीनियर प्रधान है रघुजीत सिंह विरक साहब इनकी अगुवाई में और गुरबचन सिंह जी मेंबर साहब इन इनके साथ में ये कमेटी यहाँ पटना साहब पहुंची और समुची यहाँ की गुरुद्वारा कमेटी है जो प्रबंध चलाती है प्रधान साहब समेत सभी मेंबर साहबान से, से काफी लंबी बातचीत हुई है इनके मन में भी कुछ शंके हैं वो भी बात हुई है और जो हमारा काम था यहां पर आकर इनसे बात करने का उसकी रिपोर्ट जो बनाकर श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान जी को सौंप देंगे और उसके बाद में वो रिपोर्ट जो है काल तक साहब पर जाएगी सो तो ये आज अच्छे माहौल में हुई है क्योंकि हम बात संवाद को खत्म नहीं करना चाहते पिछले दिनों में जो पांच प्यारे साहबान ने जो फरमान जारी किया था यहाँ की कमेटी की तरफ से उस पर पुष्टि की गई थी हमने पहले भी बोला है कि हम उसके साथ सहमति नहीं करते सो उसके बाद में जो आज की बात हुई है उसके बाद में को अच्छे नतीजे आए हम तो गुरु साहब के चरणों में अरदास किया कि दो तख्तों के बीच में जो ऐसी हालात बन रही है उस हालात को जल्दी निपटाया जाए सिखों के दो बड़े स्थान है जिनका अपने आप में महत्व है जहां दोनों तख्तों पे जो सिंह साहबान कार्यवर्ता है वो हमारे लिए सम्मानीय है सो हम देखते हैं कि आने वाले दिनों में ये मामला कितनी जल्दी सुलझता है और अच्छे तरह सुलझता है जी क्या लग रहा है कि ये मामला सुलझ जाएगा गुरु का घर का मामला है वो मामला सुलझी रहेगा